नमस्कार दोस्तों, रसोई किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे अदरक के गटागट। इसको आप बनाकर 2 साल तक रख सकते हैं। सर्दी खांसी कभी भी हो तो आप इसको एक गटागट दूध में डालकर पी लें। बहुत ही जल्दी सर्दी खांसी छूमंतर हो जाएगी। यह हम अदरक लेंगे पकी हुई, जिसमें रेशे ना हो। हल्दी पाउडर लेंगे 1 चम्मच, आधा चम्मच नमक लेंगे, आप कोई भी नमक ले सकते हैं। गुड़ हम लेंगे 250 ग्राम, 200 ग्राम हमने अदरक लिया है। पीसी हुई चीनी लेंगे 1/4 कप। अदरक को हमने धोकर छील लिया है, छीलकर हमने काट लिया है। अब हम मिक्सी जार में डाल दिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे गुड़। गुड़ को अच्छे से काट लें। गुड़ के साथ हम इस अदरक को पीसेंगे तो बहुत ही अच्छा पेस्ट तैयार होगा। और चला चला कर इसको पीसें, इसमें एक भी अदरक ना रह जाए। मैंने चम्मच से 2 बार चलाकर तब पीसा है। पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। अब इसको हम एक कढ़ाई में डाल देंगे। पेस्ट सारा हम डाल देंगे। इसमें पानी का यूज बिल्कुल ना करें। गैस को जला दें और धीमी आंच में इसको हम पकाएंगे। ये गटागट बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आप ऐसे भी खाएं जब खांसी हो या सर्दी हो। पाचन के लिए भी ये बहुत फ़ायदा करता है और भूख बढ़ाता है। हल्दी भी बहुत ही फायदे वाली होती है। आप लोग इसके गुण जानते ही होंगे। तो इस गटागट को ज़रूर बनाएं, क्योंकि अभी ठंडी का मौसम है तो सर्दी जुकाम सभी को होता है। इसमें आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा आया है हल्दी डालने से। इसको हम गुड़ के साथ बना रहे हैं तो और इसमें फायदे हैं। ये अच्छे से देखिए चिपचिपाने लगी है। जब तक कढ़ाई ना छोड़ दे तब तक इसको हमें पकाना है। आप देख सकते हैं ये कढ़ाई छोड़ दी है। ये अच्छे से गटागट बनाने लायक हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। इसमें ना घी लगता है ना तेल। ये बहुत ही अच्छे गटागट बनकर तैयार होते हैं। अदरक का सीजन है, ठंडी में बहुत अदरक आती है और सस्ते में रहती है, तो इसको ज़रूर बनाएं। आप देख सकते हैं ये ऐसे गोली बन रही है। ऐसे ही आगे चेक कर लें, वरना और पका लें। अभी ये गर्म है तो हाथों में मेरे चिपक रहा है। थोड़ा सा हम मिक्सचर लेंगे ट्रे में और इसको ठंडा करके गोली बना लेंगे। छोटी छोटी गोली बनाएं। अगर मुंह में डालकर आपको चूसना है तो छोटी बनाएं। अगर बड़ी बनाना है तो आप उसको दूध में डालकर तब पिएं, वरना बहुत ही गर्म होता है। बहुत ही ये गर्म है। अभी मेरे हाथों में ये चिपक रहा है, बहुत ज़्यादा गर्म लग रहा है, तो इसको ठंडा करके ही बनाएं। मैं गरम गरम में ही बनाने लगी हूँ तो मेरे हाथों में बहुत ज़्यादा चिपक रहा है। जब आपको बनाना हो तभी आप कढ़ाई से हटाएं, वरना बहुत जल्दी ये ठंडा भी होता है और सेट हो जाएगा। आप इसको बर्फी जैसे भी जमाकर काट सकते हैं छोटी पीसों में। थोड़ा सा मैं पिसी हुई चीनी हाथ में लगा ली हूँ। बहुत ही अभी गर्म लग रहा है। मैं थोड़ा बड़ी बना रही हूँ। बच्चों को दें तो एक गोली आधे गिलास दूध में डालकर बच्चों को दे दें। सर्दी खांसी उनकी दूर हो जाएगी और कभी सर्दी खांसी होगी भी नहीं। आपको दवा नहीं मंगाना पड़ेगा, ऐसे ही सर्दी खांसी सही हो जाएगी। गटागट ऐसे हमारे बनकर तैयार हो जाएंगे। ये थोड़ा सा मैं हाथों में घी लगा लूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा चिपक रहा है गर्म की वजह से। अब हम थोड़ा सा हाथों में ले लेंगे। छोटी छोटी हम एक साइज की गोली बना लेंगे, फिर उसके बाद गोला करेंगे। ऐसे ही हम सारे गटागट बनाकर तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान है बनाना। आपके यहाँ बहुत लोग हो तो सबको बुला लें और बना लें जल्दी से, क्योंकि कढ़ाई से हम हटाएंगे तो तुरंत ये जमने लगती है। अभी भी ये बहुत गर्म है।
इसीलिए मैं छोड़ देती हूँ। देखिए सारे गटागट हम बनाकर ऐसे ही तैयार कर लेंगे। जब भी आपको दूध पीने का मन हो तो गटागट डालें और पी लें। सर्दी खांसी दूर हो जाएगी, आपके पास नहीं आएगी। इसको आप 2 साल तक बनाकर रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होती है। इसको ठंडा करके डिब्बे में भर दें। आप देख सकते हैं, आवाज़ भी सुन सकते हैं, बहुत ही खटाखट मच रहे हैं गटागट। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आता है तो ज़रूर हमारे वीडियो को पूरा देखें, उसके बाद ही कमेंट करें और लाइक करें। लाइक करना आप लोग भूल जाते हैं तो पहले ही लाइक कर दें, उसके बाद वीडियो पूरा वॉच करें। अगर चैनल में आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। देखने के लिए धन्यवाद।